हाँ तो गाइस कैसे हैं आप। देखें ये मैं फ्रिज लेकर आया हूँ कल। ये है फ्रिज है। तो इसके अंदर मसला आया है कि ये हम इसको स्टार्ट करते हैं तो ये आवाज़ करता है टक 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 इसका कंप्रेसर, और फिर ये चलने लग जाता है। और जब इसको चलते चलते 20-15 मिनट हो जाती हैं तो उसके बाद जो है इसका कंप्रेसर फिर टक टक करके बंद हो जाता है। तो ये नया फ्रिज है, कल हम लेकर आए थे, अभी खोल के इसको चलाया है। अब फिर इसकी वही कंडीशन है। आप लोग बताएंगे इसमें क्या मसला हो सकता है, जो भी मसला हो कमेंट में बताएं, ठीक है। थैंक यू।